दोस्तों आज हमारे दिलराज भाई ने दुनिया का सबसे बड़ा वीआईपी फायर क्रैकर बनाया है। जी हाँ, जिसको बनाने के लिए उन्होंने एक बड़ा सा डिब्बा लिया और नाइट्रोफ्यूल और प्योर ऑक्सीजन लिया। जिसके बाद हमारे दिलराज भाई ने ऑक्सीजन और नाइट्रोफ्यूल को डिब्बे में डालकर उसे 2-3 बार पटका ताकि ऑक्सीजन और नाइट्रोफ्यूल दोनों अच्छे से मिक्स हो जाए। जिसके बाद उन्होंने उसी ऐप का यूज किया जिसे उन्होंने अपने पहली वीडियो में दिखाया था। जिसके बाद दिलराज भाई हेलमेट लगाकर कहीं दूर बैठ जाते हैं और बटन को दबा देते हैं, जिसके बाद सच में धमाका हो जाता है।